वालेकुम। अक्सर हम सुनते हैं कि जनाब फ़लाँ शख्स को जो है खाना खाने के बाद हिचकी शुरू हो जाती है और हिचकी बंद नहीं होती, और ये बड़े मसाइल चल रहे हैं। अक्सर लोगों में ये शिकायत पाई जाती है इंडाइजेशन की वजह से, और हिचकी से उनकी जान नहीं छूटती। एक प्यारा सा नुस्खा है हर्ब है जिसका नाम है कैमोमिला। इसके आप फ्लावर्स का भी सबूत बनवा सकते हैं, इसकी रूट्स का भी बनवा सकते हैं, और इसके तमाम जो पार्ट्स हैं वो काबिल इस्तेमाल हैं। आप इसका सबूत बनवा लीजिए और एक डब्बी में रख लीजिए, एक बॉक्स में रख लीजिए, एक बर्नी में उसको रख लीजिए। करना क्या है, आपने शहद के साथ इसका पाउडर जो है थोड़ा सा लेके आधा चम्मच मिक्स करके शहद के साथ सुबह शाम चाट लेना है। आपको जो ये हिचकी की प्रॉब्लम है इससे आपको रिलीफ मिलेगा, और आपका जो इंडाइजेशन का मसला है वो भी हल होगा, और स्टमक बढ़ने का प्रॉब्लम है वो भी हल होगा, और उसके साथ साथ जो ब्लॉटिंग गैस का मसला है वो भी हल होगा। तो ख़ास बिलखुसूस ये हिचकी के जो मरीज़ हैं उन लोगों के लिए वीडियो है, और इस नुस्खे को नोट करके इसको शुरू कर दें, और कमेंट्स बॉक्स में हमेशा मुझे आगाह क्या करें। और कोई बात करनी हो आप व्हाट्सएप पे मुझसे रब्ता कर सकते हैं। इजाज़त दीजिए, फिर एक नए टॉपिक के साथ आप लोग